लैला एक पेट्रोल पंप पर काम करती है। एक दिन वहाँ कुछ हरामी बंदर पेट्रोल भरवाने आ जाते हैं। जब लैला पेट्रोल भर रही होती है तो वो हरामी बंदर उसे छेड़ते हैं और बिना पैसे दिए भाग जाते हैं। ये सब देखकर पेट्रोल पंप का मालिक मजनू बाहर आता है और लैला के पास आकर सारी कहानी पूछता है। मजनू कहानी सुनकर फौरन गाड़ी उठाता है और उन हरामी बंदरों के पीछे भागता है। उधर वो हरामी बंदर रोड पर मजे से केले खा रहे होते हैं। फिर मजनू उन हरामी बंदरों के अड्डे पर पहुंच जाता है और उनकी खूब पिटाई करता है। मजनू उन्हें देखकर कहता है, लगाओगे हाथ मेरी लैला को? फिर वो उन हरामी बंदरों से पेट्रोल के पैसे लेता है और लैला को गले लगाकर कहता है, मेरे अलावा अगर कोई और तुम्हें हाथ लगाएगा तो उसका भी यही हाल कर दूंगा। कमेंट में बताओ क्या मजनू ने सही किया और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो यार।